स्कूल के बाहर चिंटू और पप्पू बैठकर बातें कर रहे होते हैं। चिंटू, पप्पू, मैं कल स्कूल नहीं आया था, टीचर ने कुछ पूछा क्या? पप्पू, हाँ, पूरी क्लास के सामने बोली, अगर चिंटू आज होता तो मैं उसे टॉपर बना देती। चिंटू खुश होकर, वाह यार, टीचर मुझे इतना पसंद करती है। पप्पू, नहीं रे, उसने बोला, टॉपर बना देती, ब्लैक बोर्ड के ऊपर चौक से लिख के, इससे दूर रहो। चिंटू, तेरी तो कल से मैं भी तेरा कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेकर आऊंगा, शिक्षा के लिए खतरनाक। दोनों हंसते हंसते जमीन पर लौट जाते हैं। अगर तुम्हें मजा आया तो अगला पार्ट सुनने के लिए सब्सक्राइब करो।